हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं प्रवीण कुमार और आपका स्वागत है आपके अपने प्यारे चैनल में। गाइस, आज की इस वीडियो में मैं रिव्यू करूँगा कैमरा ट्राइपॉड का। ये ट्राइपॉड मैंने अमेज़ॉन से 299 रुपये में ख़रीदा है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, चाहे तो आप जाकर ख़रीद सकते हैं। चलिए अनबॉक्स कर लेते हैं। इसमें क्या क्या चीज़ें हैं और कैसा इसकी क्वालिटी है, कितना हाइट है, सब चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। पूरी देखिएगा। ये डब्बा है इसका, डब्बे पे आप देख लीजिए क्या क्या लिखा है। चलिए खोल कर दिखाता हूँ। ये इसका कवर है, इसे ऐसे कैरी कर सकते हैं। सबसे पहले मेरे को ये क्लिप मिला है फ़ोन को माउंट करने के लिए। एंड ये कवर मैं रख देता हूँ। और ये है आपका ट्राइपॉड। ट्राइपॉड हल्का है, स्मार्टफोन के लिए है और बिगनर्स के लिए है जो कि टिकटॉक और यूट्यूब पे वीडियो बनाते हैं। चलिए क्या क्या इसमें ख़ास है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो आप माउंट देख रहे हैं, क्लिप देख रहे हैं, इसमें फ़ोन अटैच करते हैं, फिर यहाँ पर इसको माउंट कर देते हैं। ओके, अब इसका जो फीचर है इसे खोल के दिखाता हूँ। ये ऊपर से इस तरह से खुल जाता है। यहाँ से ये स्क्रू दिया हुआ है, यहाँ से टाइट कर सकते हो तो ये ऐसे रुक जाएगा। अब आते हैं ये पेन दिया हुआ है यहाँ पर। ये पेन से है, ये देखिए। पहले जो ट्राइपॉड था वो तो अब भी आ रहे हैं। ये पेन इसी में ही अटैच है, ये आपको अलग से लगाना नहीं पड़ेगा। और ये इस तरह से इतना ही घूम पाता है, ये देखिए। ओके, और यहाँ से लूज़ करेंगे तो इस तरह से ये भी आप रोटेट कर सकते हैं। ये इस पर आप DSLR कैमरा या कोई भी कैमरा अटैच नहीं कर सकते हैं, ये केवल फ़ोन के लिए है क्योंकि बहुत ही हल्का है, बहुत छोटा है, बहुत नाजुक सा है। लेकिन 399 घाटा भी नहीं है। अब मैं खोल कर आपको दिखा देता हूँ। ये क्लिप थोड़ी देर रख देता हूँ, मैं पॉकेट में रख लेता हूँ। ये इस तरह से खुल जाता है। ओके, इसकी हाइट देख लेते हैं। ये खुला यहाँ से, ये यहाँ से खुला, ये यहाँ से खुला, अब ये यहाँ से खुला। ओके, ये भी एंड लास्ट वाली आती है। ये रोड बहुत ही नाजुक है और नीचे वाली तो और भी नाजुक है, बहुत हल्की है। 399 में कोई ख़राब भी नहीं है, जैसे पैसे वैसा माल। तो ये रख दिया मैंने। मैं कैमरा भी दिखा देता हूँ। वैसे आप ऐसे देख सकते हैं इसकी हाइट कहाँ तक आ रही है। यहाँ तक आ रही है, लगभग 3.5 फीट इसकी हाइट है। 3-3.5 फीट पूरा पेट तक आ रही है हाइट। अब मैं इस पर आपको दिखा देता हूँ फ़ोन अटैच करके। ओके, चलिए दिखा देता हूँ। दोस्तों, ये इसकी पूरी हाइट है, लगभग 3-3.5 फीट है, छोटा ही है। और ये पूरा खुला हुआ है इस टाइम पर, हल्का भी है। मैं आपको दिखा देता हूँ फ़ोन कैसे अटैच होता है। ये माउंट दिया है, इसे यहाँ पर लगाना है, इसे यहाँ पर माउंट करना है इस स्क्रू पर। ये पेन है, इस तरह से होता है और ये ऐसे घूम जाता है, ये भी। ओके, और यहाँ से इसे लूज करेंगे तो ऐसे भी ये रोटेट हो जाएगा। इसे मैं टाइट कर देता हूँ यहाँ से, क्योंकि मुझे ये माउंट करना है। इसे यहाँ पर इस तरह से लगा देंगे स्क्रू पर
तो नीचे स्क्रू को नीचे से घुमाएंगे इसको। ये यहाँ पर मैंने अटैच कर दिया है। अब मैं इसको फ़ोन लगाकर आपको दिखा देता हूँ। ये फ़ोन यहाँ पर अटैच हो गया है। ठीक है, अब इसकी हाइट दिखा देता हूँ कहाँ तक आ रही है हाइट। इसकी हाइट कितनी है, पीठ तक आ रहा है, मेरे पेट तक लगभग 3-3.5 फीट है। ओके दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको ये ट्राइपॉड दिखाया है, और हाँ इसके बारे में भूल गया हूँ, यहाँ पर आप ये देख रहे होंगे बहुत ही हल्की रोड है, बहुत ही बारीक सी है, और नीचे ये नोब आप देख रहे हैं, ये रिमूव एक्चुअली में हो जाते हैं यहाँ से। ये हो गई, यहाँ से हट गई। ओके, सभी की हट जाएगी। छोटी सी है, बहुत छोटी, और 300 रुपये में ये ट्राइपॉड है। 50 रुपये ऊपर नीचे हो सकता है, क्योंकि घटता बढ़ता रहता है दाम, क्योंकि 50 रुपये मतलब 300 से कम ही मिल सकता है आपको। अमेज़ोन से या फ्लिपकार्ट से आप ख़रीद सकते हैं। वैसे लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चाहें तो जाकर ख़रीद सकते हैं। 300 रुपये में कोई बुराई है नहीं है वैसे बिगिनर्स के लिए, लेकिन हाँ हल्का है। मोबाइल के लिए ठीक है, टिकटॉक बना सकते हैं, यूट्यूब बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, वीडियो बना सकते हो। चलो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। हाँ, वीडियो अच्छी लगी हो तो यार लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और कुछ सवाल हो तो कमेंट्स करके पूछ सकते हैं मुझसे। इसको भी ख़रीद लेना यार अमेज़ोन से। चलो ठीक है, बाय।